फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आपका इन दिनों में गला दर्द रह रहा है या फिर गले में खराश हो रही है तो उसका तुरंत इलाज कीजिए। और जो इलाज आज मैं आपको बताने जा रही हूँ वो पहले ही दिन में अपना असर दिखा देता है और वाकई ही बहुत सारे लोगों ने इससे फायदा भी लिया है। दोस्तों, हम यहाँ जो चीज इस्तेमाल कर रहे हैं वो कफ शामक है, यानी कफ के सारे रोगों को ये दूर करती है। और कफ के रोगों में आता है खांसी, जुखाम, सांस लेने में दिक्कत आना, बहुत ज्यादा कोल्ड होना या लगातार सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी बने रहना। इस टाइम पर, कोरोना वायरस के टाइम पर, अगर किसी भी इंसान का हल्का सा गला दर्द हो रहा है या फिर गले में हल्की सी खराश हो रही है, तब भी आपने इसका इस्तेमाल जरूर करना है और इस समस्या को जल्दी से जल्दी ठीक करना है। ये नहीं है कि हमारा तो हल्का सा दर्द हो रहा है या फिर हमें तो सिर्फ खराश सी हो रही है या फिर हमें तो सिर्फ पानी निगलने में तकलीफ होती है, वैसे गला दर्द नहीं होता। दोस्तों, इस समस्या को बढ़ाए नहीं, क्योंकि ये गले दर्द की जो समस्या है ये आगे चलकर कोरोना वायरस बन जाती है दोस्तों 2 दिनों के अंदर। तो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, गले में खराश हो रही है, गला दर्द कर रहा है, आपको खांसी हो रही है, ये बच्चों में हो रही है या बुजुर्गों में हो रही है या युवा में हो रही है, सभी लोग इसका इस्तेमाल जरूर करें। एक चीज आपको और बताना चाहती थी कि दोस्तों, इसे बनाने के लिए आपको सिर्फ 2 चीजों की जरूरत है। बहुत ज्यादा चीजों की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा मटेरियल इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ 2 चीजों को मिक्स करके आप अपनी खांसी की समस्या को दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं जो यहाँ चीज इस्तेमाल कर रही हूँ ना, ये बहुत ही नेचुरल है। इसकी मात्रा यानी कि क्वांटिटी भी हमने कम लेनी है, बहुत ज्यादा नहीं लेनी, और दिन में 2 बार इस्तेमाल करना है। दोस्तों, चाहे तो किसी इंसान का खून गाढ़ा हो चुका है या ब्लड प्रेशर की समस्या है या फिर बुरा कोलेस्ट्रॉल शरीर में बढ़ता है, डायबिटीज की समस्या है या थायराइड की समस्या है, सभी लोग इसका सेवन कर सकते हैं। इसके बहुत सारे फायदे हैं और खांसी जुकाम को तो ठीक करने के लिए बहुत कारगर है। चाहे खांसी हो या जुकाम हो, गले में बलगम आ रही हो, सांस लेने में भी अगर दिक्कत आ रही हो, फिर भी आपने इसका इस्तेमाल जरूर करना है। दोस्तों, ये है दालचीनी। हमने यहाँ दालचीनी का पाउडर मैं आपको दिखा रही हूँ। ये पाउडर मैंने घर पर बनाया है। एक्चुअली अभी कोरोना वायरस का टाइम चल रहा है तो मैंने ऐसे तैयार करके घर पर रख रखा है। दोस्तों, आपको एक चीज़ बताती हूँ, ये इसकी स्टिक्स आती है ना दालचीनी की, इतनी इतनी, आपने उन स्टिक को हल्का सा भून लेना है। आप तवे पर भून लीजिए बिना घी के, और फिर मैंने इसका पाउडर तैयार किया है। तो उसके बाद हमने इसकी मात्रा कितनी लेनी है आप ये ज़रूर जान लीजिए। एक इंसान के लिए हमें कितनी मात्रा चाहिए। गर्मियाँ चल रही हैं और दालचीनी की तासीर गर्म होती है, इतना ज़रूर ध्यान रखिए। अब जो ये मात्रा है ये 2 जनों के लिए है। अगर आप 1 जने के लिए बना रहे हैं तो आप इसकी मात्रा को जस्ट आधा कर दीजिए। दोस्तों, ये सिर्फ इतना ही लेना है, यानी कि करीबन तो ये 3 चुटकी के करीब होगा। दोस्तों, इतना ही आपने दालचीनी लेनी है। ये दालचीनी बिना घी के रोस्ट की हुई है, फिर मैंने इसका पाउडर तैयार किया है। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आप पाउडर बनाकर रख सकते हैं, लेकिन इसको बार बार बनाना पड़ेगा जब भी आपने इसका इस्तेमाल करना है। इसके साथ दोस्तों आपने लेना है शहद, यानी कि हनी। आपने करीबन आधा चम्मच के करीब शहद ले लेना है। बस इतना सा आप शहद ले लीजिए और इन दोनों चीज़ों को दोस्तों आपस में मिक्स कर दीजिए। दालचीनी की खासियत है, इसे गरीबों का, डायबिटीज़ रोगियों का इलाज माना गया है। इसके अलावा ये गले की खराश को दूर करता है, जुकाम को ठीक करता है। तो दोस्तों, ये मटेरियल हमारा एक इंसान के लिए, एक मेंबर के लिए तैयार हो गया। आपने इसका सेवन करना है। अगर आप रोजाना इसका सेवन करते हैं तो आपको गले में खराश तो होगी ही नहीं, अगर हो रही है तो वो ठीक हो जाएगी। जस्ट इतना मटेरियल आपने करना है। दोस्तों, इसे आपने जब भी इस्तेमाल करना है वो रात को करना है। उसके बाद आपने पानी नहीं पीना, ऐसे ही सो जाना है। अगर आपका पानी पीने का मन करे तो आपने गुनगुना पानी ही पीना है। दोस्तों, अगर आपके गले में खराश हो रही है, बहुत ज़्यादा गला दर्द कर रहा है, तो रोजाना इसका सेवन कर लीजिए, कोई नुकसान नहीं है। मात्रा इतनी ही रखनी है। बड़े हैं, बच्चे हैं, सब इसका सेवन कर सकते हैं। अगर बच्चे हैं तो उन लोगों ने इसकी मात्रा थोड़ी कम लेनी है।
तो दोस्तों ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी। अगर आपको भी ये तकलीफ है, जुकाम है, गला खराब है, तो घबराइए मत, क्योंकि घबराने से कोई तकलीफ हल नहीं होती, आपको तो उसका इलाज ही करना होगा। तो इस तरीके से आप अपनी खांसी का, गले दर्द का इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी यहीं तक थी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपके काम की है, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।